रात के करीब 1-1:30 बज रहे होते हैं। अरुण अपने कमरे में मायूस होकर अपने फ्यूचर के बारे में सोच रहा होता है। इतनी मेहनत, इतनी कंपटीशन, कितना मुश्किल है यह सफ़र। कभी कभी तो हिम्मत भी नहीं होती आगे बढ़ने की। मेरी ज़िंदगी में क्या होगा, मैं कुछ कर पाऊंगा भी या नहीं। फिर तो ऐसे ही वक्त और पापा के पैसे दोनों बर्बाद हो जाएंगे। उठता है, बाहर जाता है। उसके मम्मी पापा बाहर बरामदे में सो रहे होते हैं। पापा का फ़ोन टेबल पे पड़ा होता है। पापा के फ़ोन को उठाता है और जैसे ही उनकी लॉक वाली बटन दबाता है, पापा ने उसकी और अपनी फ़ोटो वॉलपेपर पे लगा रखी होती है। तब उसे पापा की एक बात याद आती है। जब उन्होंने शर्मा जी से उसकी फ़ीस के लिए पैसे उधार लिए थे तो पापा ने बड़े शान से बोला था, अरे शर्मा जी, मेरे पास मेरा बेटा है, ये है तो फिर मुझे क्या गम। इतना सुनते ही कमरे में दोबारा से आता है और एक नई उम्मीद के साथ मेहनत करना शुरू करता है।